तो जनाब आज हम बनाने जा रहे हैं फ़िश मसाला, जिसके लिए हमने तवा गरम होने रख दिया। इस पर डाल रहे हैं 1 टेबलस्पून साबुत धनिया, 1 टेबलस्पून ज़ीरा, 5 से 7 लेंगे साबुत लाल मिर्च। बस 1 से 2 मिनट हमने इसको भून लेना है। इसमें डालेंगे अजवाइन 1 टीस्पून। इन सभी चीज़ों को डाल के तवे पे आपने इसकी खुशबू आने तक इसकी भुनाई कर लेनी है। उसके बाद इसको आप कूट लें या फिर इस तरीके से किसी भी मिक्सर में डाल के इस तरीके से आप पीस सकते हैं। तो बस अब इसमें हम डालेंगे 1 टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर और हम हल्दी डालेंगे 1/2 टीस्पून, नमक 1 टीस्पून, आप अपने जायके के मुताबिक कम ज़्यादा कर सकते हैं। गरम मसाला पाउडर 1 टीस्पून और ज़ीरा पाउडर 1 टीस्पून। अच्छा जी, अब इसमें फूड कलर हम डालेंगे, ये ऑप्शनल है, 1/4 टीस्पून और बेसन जाएगा इसमें 1/2 कप। इन सभी चीज़ों को अच्छा सा मिक्स कर लेंगे और एक ज़बरदस्त सा फ्राई फ़िश मसाला हमारा होममेड रेडी है, जो 1 kg के लिए परफेक्ट मेजरमेंट है। थैंक यू।